आज की वीडियो में हम बच्चों के साथ एक मजेदार खेल खेलेंगे जिसमें बच्चे पानी में रहने वाले जानवरों के बारे में जानेंगे। अपने पर्यावरण से जुड़ी ये समझ बच्चों को जागरूक बनाने में व संज्ञानात्मक कौशल बढ़ाने में मदद करेगी। इस खेल को खेलने के लिए आपको पानी में रहने वाले जानवरों के चित्रों की जरूरत होगी, जैसे अलग अलग तरह की मछली, मगरमच्छ, कछुआ, मेंढक, केकड़ा, शार्क आदि। तो चलिए देखिए ये बढ़िया सी गतिविधि आप अपनी कक्षा में बच्चों के साथ कैसे खूब मजे से खेल सकते हैं। तो बच्चों, आज हम पानी में रहने वाले जानवरों के बारे में बात करेंगे। तो बच्चों, आप बता सकते हो पानी में कौन कौन से जानवर रहते हैं? डॉल्फिन, शार्क, मछली, मगरमच्छ, बत्तख। हाँ, तो बच्चों देखो, मेरे पास पानी में रहने वाले जानवरों के कुछ चित्र हैं। तो आप मुझे बताओ कि ये सब जानवर पानी में क्यों रहते हैं? उनका घर है। हाँ, जैसे मछली पानी में ही रह सकती है और अगर ये मछली पानी से बाहर आएगी तो मर जाएगी। हाँ, लेकिन बच्चों कुछ जानवर ऐसे भी होते हैं जो पानी में भी रह सकते हैं और जमीन पर भी। जैसे कछुआ पानी में तैर सकता है और जमीन पर चल सकता है, और मगरमच्छ भी पानी में भी और जमीन पर भी, और मेंढक भी और ये केकड़ा भी। ये चारों जानवर पानी में भी रहते हैं और जमीन पर भी रह सकते हैं। अच्छा बच्चों, मुझे बताओ किस किस ने इन जानवरों को देखा है? मैंने मगरमच्छ को देखा है। मेरी मौसी के घर मैटर क्या है? तो बच्चों, आपको पता है मछली सांस कैसे लेती है? नहीं। देखो, ये है गलफड़ा। मछली इससे सांस लेती है। जब इससे पानी निकलता है तो मछली सांस लेती है। तो बच्चों, आज आपने मछली के बारे में कुछ नया जाना? हाँ। बहुत अच्छे बच्चों। खाना ये खेल मजेदार, तो आप भी बच्चों को ऐसी बातचीत करते हुए पानी में रहने वाले जानवरों के बारे में समझ बढ़ाने में मदद करें। इस खेल को और मजेदार बनाने के लिए आप बच्चों को अलग अलग जानवरों के चित्र देकर उनसे पानी में रहने वाले जानवरों को अलग से छांटने के लिए भी कह सकते हैं। उम्मीद है आप ये गतिविधि आसानी से अपने बच्चों के साथ कर पाएंगे। हम फिर मिलेंगे एक नई गतिविधि और एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।